देख सकते हैं गैस मेरा किचन सफाई हो रहा है और फेस कंट्रोल है। हम लोग पूरा किचन टीम आज लगे हैं फेस कंट्रोल में। गैस देख सकते हैं आज पूरा फेस कंट्रोल हो रहा है और किचन पूरा तहस-नहस के हम लोग ने पूरा गर्म पानी मार के भी दवाई मारने वाला है। गैस फाइनली आप मेरा वीडियो में जुड़े रहे, देखे कि फेस कंट्रोल हम लोग कैसे करते हैं। फुल वीडियो हम दिखाएंगे आप लोग को। देख सकते हैं मेरा किचन है।